ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। डियर पार्टिसिपेंट्स, गुड मॉर्निंग टू ऑल। डियर ऑल, एज यू ऑल नो दैट इन द प्रेजेंट टाइम ऑफ कोविड सिचुएशन इट इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर ऑल ऑफ अस एज अ ह्यूमन बीइंग to have a healthy body, mind and soul. So to take this in picture, we have with us Dr. Anand Jaiswal from Art of Living, and he will give us elaborative exposure to the stress management and the meditation. I wish to share a brief introduction of Dr. Anand Jaiswal with you. Dr. Anand Jaiswal is from Prayagraj, UP. He did his BFA from Faculty of Visual Arts, BHU. His PhD from University of Allahabad. Presently, he is working as an assistant professor in the Department of Fine Arts, Kurukshetra University, Kurukshetra, Haryana. He has a total teaching experience of 12 years. He had conducted many workshops on meditation. It is about more than 100 workshops and sessions under banner of Art of Living organization. He delivered the invited lectures at more than 20 institutes, including NIT Kurukshetra, PHU, University of Allahabad, Sri Sri University, Odisha, SUPVA Rohtak, various colleges in Haryana, Punjab, Andhra Pradesh, and UP. He also awarded by many firms, such as first Balshri Award by President of India, Dr. Shankar Dayal Sharma in 1995, and honored by Dr. APJ Abdul Kalam in 2005 for fine arts field. He got 20 national and state level awards, All India Bronze Medal, Bronze Award 2016, and State Award 2017 by Praful Foundation. 81 All India Academy Award, Amritsar 2015, 4th 2014, and 8th 2019 All India Digital Art Award by AIFACS Delhi. Jury Award, Dhubimal Gallery Delhi 2018, Photography Award, IIP New Delhi 2019, Photography Award, Government of UP 2019, Photography Award, BIPR Chandigarh 2008-2009-2011, first National Balshri Award, Delhi, 1995. He has also participated in more than 70 national and 8-10 international exhibitions in Armenia, Portugal, Mauritius, Turkey, Bulgaria, Spain, Greece, Mexico, Maldives, etc. So we are very honored, Dr. Jaiswal sir, that you are seated with us. So I would like to invite you and welcome you on behalf of Gurukul Kangra Vishwavidyalaya in this first session of day two on the Atal FDP of on alternate fuels, biofuels, and I request you to kindly share your deliberations with us. The session is over to you, Dr. Jaiswal sir, please. Thank you, sir. सभी को मेरा नमस्कार। डिपार्टमेंट ऑफ मैकेनिकल इंजीनियरिंग और फैकल्टी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी मैं बहुत लेता हूँ कि उन्होंने मुझे इस प्रोग्राम के लिए इनवाइट स्पेशली संजीव कुमार लांबा जी और रवि पांडे जी जिन्होंने फैकल्टी डेवलपमेंट स्ट्रेस मैनेजमेंट एंड मेडिटेशन पर बोलने के लिए किया। और मुझे बहुत खुशी हो रही है कि मैंने देखा है या जो भी जाना है वो आप शेयर कर सकूं, तो ये मेरे लिए बहुत बड़ी एक उपलब्धि। सबसे पहले अच्छा, मेरी आवाज क्लियर आ रही है सर? एकदम सही है आवाज? क्लियर है सर, क्लियर है, लाउड एंड क्लियर। हाँ जी, हाँ जी, ठीक है। तो जैसे कि आज का हमारा टॉपिक है
मैनेजमेंट एंड मेडिटेशन। अगर सच 10-15 साल पहले का अगर हम सोचें, शायद हमने कभी ये शब्द भी नहीं सुना हो, नहीं सुना था, स्ट्रेस मैनेजमेंट, है ना। हालांकि बहुत सारे शब्द हमने सुने हैं, जैसे होटल मैनेजमेंट है, डिजास्टर मैनेजमेंट है, लेकिन ये मैनेजमेंट क्या चीज है? अच्छा, क्या इस ज्यादा हो गया कि इसको मैनेजमेंट करने के लिए भी कुछ क्या है ना, नई टेक्नोलॉजी, नए एक डेफिनेशन के साथ, स्ट्रेटजी के साथ तो मैनेज करने के लिए कोई हमने प्लानिंग की है? बहुत बड़ा एक प्रश्न है ना, बहुत बड़ा। तो मैनेज करने के पहले हमें ये जानना क्या है, क्यों होता है, कहाँ से आता है, और आता है तो वो जाता है ना, रहता कहाँ है, वो रह रहा है कहीं स्ट्रेस, वो प्लान का क्या कोई कोई प्रोसेस है क्या? क्या हमें पता है कि कैसे इसको बाहर रिलीज करें? बेसिकली स्ट्रेस मैनेजमेंट ओवरऑल यही यही बातें हैं। हमने शायद बहुत पढ़ा भी हो, है ना, गूगल पे भी देख बहुत कुछ जाना हो, समझा हो, लेकिन आज कुछ तो प्रैक्टिकल भी करके देखेंगे, और कुछ तो थोड़ी लेक्चर है तो थोड़ी भी है, लेकिन कुछ प्रैक्टिकल भी करके देखें, शायद हम और उसको बेहतर समझ सकें और समझ सके और अपना स्ट्रेस हम मैनेज कर सकें। तो स्ट्रेस अगर मैं कहूं कि इसकी क्यों रीजन है ना, बड़े बड़े स्थूल बातों में अगर कहें तो 3 तरह से नजर आता है। पहला, कोई एक वस्तु या व्यक्ति या परिस्थिति, ये 3 ही कारण हैं जो हमें स्ट्रेस देते हैं, है ना। या तो हमें कोई व्यक्ति के कारण हम परेशान हैं, तनाव में हैं, है ना, या किसी वस्तु के कारण, या कुछ ऐसी परिस्थितियां हैं, सिचुएशन है। अब कैसे, है ना, अभी मान लो मैं टीचर हूँ, मेरे बॉस, शायद वो मुझे स्ट्रेस देते हो, है ना, एक व्यक्ति मेरे स्ट्रेस का कारण हो। अच्छा, स्ट्रेस का कारण हमारा कोई अजनबी आदमी नहीं हो सकता, है ना, कोई जिसको जान पहचान नहीं है वो नहीं है। स्ट्रेस किसी व्यक्ति से तभी मिलता है जब वो हमारे आसपास हो, हमारा नोन हो, है कि नहीं, है ना। तो पहला पॉइंट क्या, एक कोई इंसान है, कोई पर्सन है जो हमारे स्ट्रेस का कारण है। कोई वस्तु, वस्तु मतलब कोई ऑब्जेक्ट, जैसे अगर मैं कहूं कि मेरे पास तो कार है तो मुझे मर्सिडीज कार चाहिए, अब एक ऑब्जेक्ट मुझे स्ट्रेस दे रहा है ना। अब उस मर्सिडीज को पाने के लिए मुझे क्या करनी चाहिए, मुझे कितना पैसा चाहिए, फिर उस पैसे को कैसे कलेक्ट करना है ना, कितनी मेहनत करनी है, 24 घंटे हैं तो क्या मैं 25 घंटे काम करूं, पॉसिबल है क्या? नहीं, लेकिन जनरली हम इस तरह से करना शुरू कर देते हैं, है ना। एक ऑब्जेक्ट हमारा स्ट्रेस का कारण हो जाता है। या फिर तीसरा क्या है, हमारी सिचुएशन, जो आसपास हो रही है घटनाएं, हम चाहते हैं नहीं चाहते, वो अनायास कुछ होने लग रहा है, वो हमें स्ट्रेस देता है ना। ऐसे बहुत सारे सिचुएशंस हैं, इवेंट्स हैं, घटनाएं हैं जो आए दिन जिनसे हम रूबरू होते हैं। और अगर हम थोड़ा सा सूक्ष्म में जाएं, तब हम देखेंगे कि हमारे स्ट्रेस का कारण है हमारा माइंड, हमारा मन। स्ट्रेस पैदा कहाँ होता है? हमारे मन में पैदा हो रहा है, शरीर पे उसका प्रभाव दिखता है, लेकिन वो पैदा कहाँ होता है? हमारे मन में। तो अगर हम मन को थोड़ा सा समझ ले, तो शायद हम स्ट्रेस को मैनेजमेंट आसानी से कर सकें, है ना, अपना भी स्ट्रेस और शायद दूसरे का भी स्ट्रेस हम आसानी से मैनेज करना सीख। मन क्या है, इसमें आप सकते हैं जो पार्टिसिपेंट है, तो
ताकि थोड़ा इंटरेक्टिव होता रहे, मुझे लगे कि मैं केवल घूम नहीं रहा हूँ, आप सुन भी रहे हैं तो आप बीच बीच में या कोई, जैसे अभी मुझे किसी की वीडियो नहीं दिख रहे करके, अगर वो ऑनलाइन हो सकते हैं तो मेरे लिए, ताकि बहुत बार ये ऑफलाइन मोड चला जाता है अचानक, यानी नेटवर्क प्रॉब्लम के कारण, तो ताकि एक दो लोग की वीडियो ऑन रहे, और प्लस आप जैसे मैं पूछ रहा हूँ तो आप चैट बॉक्स में लिख सकते हैं, आप रिप्लाई कर सकते हैं, या अनम्यूट करके भी आप रिप्लाई कर सकते हैं, तब भी मुझे पता है ना कि हमारा ये सेशन इंटरेक्टिव है ना, वन वे कम्युनिकेशन नहीं होगा तो क्या है मन, आप चैट बॉक्स में लिख सकते हैं, आपको क्या लगता है ना, व्हाट इज माइंड, आप इंग्लिश में भी लिख सकते हैं कुछ, अगर इंग्लिश में ही, इंग्लिश मीडियम ही है तो आप इंग्लिश में आंसर दे सकते हैं, मैं हिंदी में पूछूंगा मन क्या है, मन अगर हमें क्या लगता है, मन और हमारा दिमाग या इंटेलेक्ट एक ही बात है, लेकिन ऐसा नहीं है। मन क्या है, मन से, मन एक ऐसी फैकल्टी है, एक ऐसा फैक्टर है जिससे हम नॉलेज गेन करते हैं। नॉलेज गेन के लिए हमारे पास पांच सेंसेस हैं, हम सब जानते भी हैं, हमारी आंखें हैं जिससे देख पाते हैं, कान है जिससे सुनाई दे रहा है, नाक है जिससे हम स्मेल करते हैं, जीभ से हम स्वाद लेते हैं, और हमारे स्किन है त्वचा है जिससे स्पर्श का अनुभव होता है। इन पांच सेंसेस के थ्रू हम दुनिया की सब बहुत सारी चीजों का हम अनुभव करते हैं, नॉलेज लेते हैं, लेकिन वास्तव में नॉलेज आता है वो हमें मन से ही उपलब्ध होता है। कैसे? तो आप लोग यहाँ पर हैं, मैं मुझे इंक्लूड करके 68 लोग हैं। अगर मैं कहूँ आप बैठे हैं और अचानक बैठे बैठे आपको अचानक ये रियलाइज होना शुरू हो जाए, अच्छा आनंद जी ने क्या बोला, अब ये क्या बोला, इसका मतलब क्या था, इसका मतलब था मेरा मन कहीं और चला गया था, कान तो खुले हैं लेकिन सुनाई नहीं दिया है कि नहीं, समझ रहे हैं? यस, आप यस नो भी कर सकते हैं चैट बॉक्स में। इसी तरह आंखें हमारी खुली हैं लेकिन क्या मुझे दिखाई देता है, बहुत बार देखिए रास्ते में हम आ रहे हैं जा रहे हैं, हमारी आंखें खुली होती हैं लेकिन वास्तव में हमें दिखाई नहीं देता, हमें लगता है अरे ये क्या था, अच्छा मैंने ध्यान नहीं दिया, ध्यान नहीं दिया, मन कहाँ था, है ना, मन कहीं और है तो स्वाद नहीं पता चलता, हम कुछ भी खा जाए हमें पता नहीं चलता। इसी तरह मन कहीं और है तो हमें, हमारे शरीर पे कोई भी इंसेक्ट भी अगर आके गुजर जाए तो हमें अनुभव में नहीं होगा, इसका मतलब क्या, मन ही हमारा रीजन है हमारे जो भी बाहर चल रहा है उनको ग्रैस्प करने का, नॉलेज लेने का, और मन को उसमें इकट्ठा करके रखने का। जो नॉलेज लिया वो कहाँ गया, है ना। अब हम बात करेंगे माइंड के टाइप्स की, कितने तरह के माइंड होते हैं। एक बहुत बड़े एक साइकोलॉजिस्ट हुए हैं, फिलोसोफर है, सिगमंड फ्रायड, आपने नाम भी सुना होगा, मेरे ख्याल से बहुत सारे इंजीनियरिंग बैकग्राउंड के हैं, शायद आपने आपका सिगमंड फ्रायड को आपने नहीं पढ़ा हो शायद। एक ऐसे फिलोसोफर जिन्होंने मन को लेके बहुत रिसर्च किया, काम किया, और बहुत सारी चीजें उन्होंने एक्सप्लेन किया, और बहुत ही खूबसूरत तरीके से। अभी उन्होंने, वो जर्मन फिलोसोफर है, थे, उनके पास बहुत सारे आते थे पेशेंट आते थे, तो उनका वो ट्रीटमेंट करते थे, साइकोलॉजिकल ट्रीटमेंट करते थे।
ट्रीटमेंट करने करते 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 उन्होंने कुछ स्टोरीज डेवलप की और फिर उन्होंने इसको लिखा, लिखी, बुक्स लिखी, इस तरह का है बहुत ज्यादा। उन्होंने कहा कि मन तीन तरह के होते हैं, है ना। पहला क्या है? कॉन्शियस माइंड, चेतन मन। दूसरा है सब कॉन्शियस माइंड, अवचेतन मन। और तीसरा है अनकॉन्शियस माइंड, अचेतन मन। क्या है? जब हमारा मन पूरी तरह अलर्ट है, सजग है, हम जागृत है, हमें हमारे फाइव सेंसेस अवेयर है पूरे, और उनके थ्रू जो भी मुझे बाहर का नॉलेज चाहिए वो सब मुझे मिल रहा है। इसका मतलब कॉन्शियस माइंड हमारा एक्टिव है, माइंड एक्टिव है और वो कॉन्शियस माइंड, ठीक है, चेतन है ना, चैतन्य जागृत है, यही है चैतन्य। दूसरा सब कॉन्शियस माइंड। सब कॉन्शियस क्या है? आधा मन सोया है, आधा जागा है। अब ये कैसी स्थिति है? अनकॉन्शियस माइंड क्या है? जब मन पूरी तरह सोया हुआ है, जैसे नींद, नींद में क्या होता है, बहुत गहरी नींद, जब गहरी नींद में होते हैं तो हमें कुछ भी पता नहीं चलता, रियलाइज नहीं होता, अनुभूति नहीं होती, नॉलेज नहीं होता। इसका मतलब हम, हमारा जो मन है वो अनकॉन्शियस है ना। ये बहुत बार डॉक्टर हमें इंजेक्शन देता है कोई ऑपरेशन करने के बाद, कॉन्शियस माइंड को है ना, बॉडी को उसने ऐसा कर दिया कि कुछ अनुभूति नहीं हो रही, यानी कि मन कैसा हो गया, मन को अनुभूति नहीं हो रही, तो वो अनकॉन्शियस हो गया। और इनके दोनों के बीच में है सब कॉन्शियस माइंड। सब कॉन्शियस माइंड क्या? मन आधा जागा जागा हुआ है, आधा सोया। इट्स कंटेन बोथ द क्वालिटी ऑफ माइंड, है ना, लाइक कॉन्शियस माइंड एंड सब अनकॉन्शियस माइंड टुगेदर। कभी मन जग गया, कभी मन सो गया, जैसे जैसे हमने हमारी ड्रीम्स की, जब हम सोते हैं लेकिन हमें सपने आते हैं, वी आर इन ड्रीम्स state of mind, then we live in subconscious mind. Subconscious mind का काम क्या है? हमने जो भी अनुभूति की वो हमारे अवचेतन मन subconscious mind में चला जाता है, वहां पर बैठ जाता है और सोता रहता है, और धीरे से अचानक कभी वो बाहर आ जाता है। बहुत बार जो हम अपना व्यवहार करते हैं, हमारा जो बिहेवियर है, हमारी जो पर्सनालिटी है, वो हमारे सब कॉन्शियस माइंड के कारण होता है। अचानक कुछ लोग देखो बहुत अचानक गुस्सा करने लगते हैं, तो अब उसको किसी ने सिखाया नहीं गुस्सा करना, लेकिन उसको गुस्सा करने की आदत है, एंगर अपने आप आता है, या जो निगेटिव है ये होता है, ये होता है हमारा सब कॉन्शियस माइंड के कारण। अब इन तीनों माइंड के बाद एक और जो फ्रायड ने बात कही वो है ईगो स्ट्रेस देता है। ईगो का रिलेशन पूरा स्ट्रेस से है। कैसे? फ्रायड ने कहा तीन तरह के ईगो है ना। First one is it, I do it. Second one is there. And the third one is super ego. Super ego क्या? सामाजिक अहंकार। पहला it मतलब हमारा ego, वो inactive होकर वो बैठा हुआ है, वो सो रहा है। मुझे इको हो रहा है, मुझे मेरी आवाज आ
नहीं दे रही, तो म्यूट मोड में रखेंगे तो ठीक रहेगा। आप बाद में क्वेश्चन कर सकते हो, अभी आप म्यूट मोड में रखेंगे तो बेटर होगा। हाँ जी, जैसे एक बच्चा जब पैदा होता है तो ईगो होता है, लेकिन वो सोया हुआ है, ये इड है। दूसरा जो ईगो है, जो हम सब जानते हैं, जो जनरली हमें दूसरों में नजर आता है, खुद में नजर नहीं आता है तो ईगो क्या? ईगो भी दो तरह से है, एक है हमारा इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स, एक है सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स। अपने आप को कुछ बेटर समझना, जैसे मैं बहुत रिच हूँ, मैं बहुत हैंडसम हूँ, मैं बहुत नॉलेजेबल हूँ, मुझे ये आता है, मुझे ये मैं ऐसा हूँ, मैं तो कुछ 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 भी है ना। अपने आप को बहुत ही सुपीरियर समझना, ये भी ईगो है, और अपने आप को बहुत ही समझना, वो भी ईगो। मैं बहुत नालायक हूँ, मैं अच्छा नहीं हूँ, मैं खूबसूरत नहीं हूँ, मैं हैंडसम नहीं हूँ, मुझ में ये कमी है, मुझे ये नहीं आता, मुझे ये नहीं समझ में आता, मैं तो बुद्धू हूँ है ना, मैं इंटेलिजेंट नहीं हूँ। ये सारी चीजें जो है, ये क्या है? ये भी ईगो है। ईगो इज व्हाट? ईगो इज द फीलिंग ऑफ सेपरेशन, जब हम अपने आप को सामने वाले व्यक्ति से कुछ भिन्न समझते, वो ऊंचे लेवल पे हम अलग समझे या नीचे लेवल पे अलग समझे, है ना। और जब अनकंफर्टेबल फील करते हैं, ईगो का अपोजिट क्या है? व्हाट इज द अपोजिट ऑफ ईगो? योर नेचुरलनेस। इफ यू आर नेचुरल, देयर इज नो ईगो एट ऑल। इफ यू आर कंफर्टेबल, देयर आर नो ईगो, एनी टाइप ऑफ ईगो। लेकिन जैसे होता है ना, बच्चे में देखो, आप बच्चे को बोलते हैं डांस कर दो, वो डांस कर देता है, लेकिन अगर हम डांस करो या टू है, अभिषेक जी से, अभिषेक दासोरे जी से कि वो डांस कर सबके सामने। अभी अभी क्या होगा है ना, कुछ तो हमें रुकने होता है, हमें कंफर्टेबल होने नहीं देता, नहीं कैसे स्कॉलर हूँ मैं, इतना नॉलेजेबल हूँ मैं, ऐसे कैसे नाच सकता हूँ? एक सिचुएशन हमें स्ट्रेस देता है। दुनिया जितने भी तरह का प्रॉब्लम है, स्ट्रेस है, तनाव है, दुख है, उसके पीछे क्या है? ईगो है ना। ईगो क्या? हमें जो नेचुरल नहीं होने का, हमें होता है, हमें परेशान करके रखता है ना, वो ईगो क्या है? सुपीरियर है, ये बात भी समझ में आता है, लेकिन सुपीरियर सही है। बहुत सारी ऐसी चीजें जिसको हम एक डिसिप्लिन का एक, हाँ, उसको जामा है, उसको हम कहते हैं ये डिसिप्लिन है भाई, सोसाइटी का ये डिसिप्लिन है, उसको बोलते हैं सुपर ईगो। जैसे अभी 10 बजे क्लास, तो शायद कोई 10 बज के 15 मिनट पे ज्वाइन है, तो हम कहते हैं नहीं भाई, ये तो गलत है ना, आपको 10 बजे ज्वाइन करना था। अभी ये क्या है? डिसिप्लिन है। इसके पीछे जो फ्रैड ने कहा है ना, फ्रैड कहते हैं ये ईगो है, ये ईगो है, ईगो के कारण है।
सर आपका माइक म्यूट है। बीच में ये डिस्कनेक्ट। बहुत सारी इस तरह की जो रूल्स, रेगुलेशन, लॉ, ऑर्डर, इवन रिलीजन तक को फ्रायड ने कहा कि ये है ना, हमें प्रॉब्लम देता है, हमें स्ट्रेस देता है, और ईगो से बचे कैसे, है ना। सबसे बड़ा क्वेश्चन ये है कि ईगो से कैसे बचे, क्या करें, कैसे फिर हम नेचुरल रहे। ऑपोजिट क्या है, नेचुरलनेस। नेचुरल होने के लिए हमें बहुत बहुत सारी दिक्कतें हैं। ईगो को ईगो, बट वी कैन एक्सपेंड आवर ईगो, देन इट विल बी। अपने ईगो को हम बहुत विशाल कर दें, बड़ा कर दें, तो हमारा ईगो गायब हो जाता है। जैसे छोटापन क्या है, मैंपन, छोटापन, बहुत छोटा दृष्टि, बहुत छोटी सोच, ये भी स्ट्रेस है, ये भी स्ट्रेस देता है हमें ना ईगो। छोटा मैं, है ना, मेरा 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 मेरा, माई माई, है ना। जब इस तरह मेरा घर, मेरे मेरा मेरी डिग्री, मेरा नॉलेज, मेरा मेरे लोग, मेरे कपड़े, मेरी कार, है ना, ये क्या है, मेरा मेरा मेरा, छोटा, है ना। अगर इसको हम बड़ा कर दें, है ना, दुनिया, ईगो इतना बड़ा है, मेरी पूरी दुनिया, तो हम ईगो, इट ईगो और सुपर ईगो को कंट्रोल कैसे करें, यही बेसिकली। हम अपने ईगो पे को अगर हम थोड़ा समझ कर अभी जय और कोई एक आके से बोलता है ना कि आप अभी आइए हमारे साथ डांस करिए, है ना। है मैं पूछना चाहता हूँ, सब लोग क्वेश्चन, है ना, लेकिन मुझे लगता है नहीं नहीं इतना बड़ा हो गया, नहीं नहीं जितनी मैं ऐसे कैसे नाच सकता हूँ, बच्चों के साथ क्यों नाचो, होता है कि नहीं ऐसा, सच में होता है ऐसा, है ना। अब देखिए एक सिचुएशन हमारे मन में कुछ नेचुरल होने की का मन है, खुश होने का मन है, लेकिन एक परिस्थिति और हमारा ईगो हमें नेचुरल होने से रोक रहा है और हमें खुश होने से रोक रहा है, और वो हमें स्ट्रेस दे रहा है ना। स्ट्रेस केवल सच में देखो एक छोटा सा फोन कॉल आ जाता है और वो भी हमें स्ट्रेस देकर चला जाता है। तो अभी क्या करें, कैसे इससे बचें, है ना, कैसे इससे इससे बाहर आए, है ना, इस फिर हम वापस अपने माइंड, ठीक है। तो स्ट्रेस आता है मन में, और मन कहते मन बहुत एक्टिव है, बहुत माइंड हमारा बहुत एक्टिव है, अभी अभी यहाँ बैठा हुआ है और गायब हो जाएगा, पता भी नहीं चलेगा कहाँ गया। मन जाता कहाँ है, मन दो जगह जाता है, कहाँ कहाँ जाता है मन, या तो पास्ट में जाता है या फ्यूचर में जाता है। कैसे, या तो हम बीती हुई बातें सोचने लगते हैं या आने वाले बातें सोचने लगते हैं, है ना, यही दो जगह तो भागता है ना मन, नहीं तो हम प्रेजेंट में है, बाकी भागता मन कहाँ है, या तो पास्ट में या फ्यूचर। अच्छा, अब कभी आप गौर करना, है ना, आप अपने माइंड को ऑब्जर्व करना, मन पास्ट में जाता है तो क्या होता है,
क्या होता है? दो चीजें होती हैं। पहला, हमें ऐसा आता है, वी फील एंगर और एंड रिग्रेट, हमें पछतावा होता है। दो चीजें होती हैं, या हमें गुस्सा आता है या रिग्रेट होता है। कैसे? मेरे साथ उसने ऐसे क्यों किया, है ना? पास्ट की बातें सोचे, उसने ऐसे क्यों बोला, उसकी हिम्मत कैसे हुई ये बात बोलने की। यही तो है नहीं? स्ट्रेस यही तो है। उसने ऐसे, वो ऐसे कैसे बोल सकता है मुझे, उसकी क्या इतना, वो इतना क्या है जो मुझे, मैं क्या सोचता हूँ। पास्ट में बन गया तो रिग्रेट और एंगर, वो चीजें, गुस्सा, पछताता है मन, है ना? कैसे? काश मैंने ये किया होता, काश मैंने और बेटर पढ़ाई की होती, मेहनत की होती, तो शायद मैं कहीं और होता। फिर क्या? और फियर, डर लगता है, अनसर्टेनिटी होती है, क्या होगा, कैसे होगा, जब पूछ रहा है ऐसा तो एक हो जाएगा, मुझे हो गया तो क्या होगा, अचानक डर लगने लगता है सोच के, है ये स्ट्रेस दे रहा है, और वो स्ट्रेस हमारी इम्यूनिटी और तक डाउन कर रहा है तो, और जो हम, जब हम खुश हैं, जब हम हंस रहे हैं, मुस्कुरा रहे हैं, तो तब आप देखना आपका मन तो प्रेजेंट में है, तो प्रेजेंट में होता है। जब हम हंसते हैं, खिलखिला के मुस्कुराते हैं, तब हम प्रेजेंट में होते हैं। तो मन को प्रेजेंट में कैसे लेके आए? वास्तव में यही स्ट्रेस मैनेजमेंट है। स्ट्रेस पास्ट और फ्यूचर में है, स्ट्रेस ईगो में है। अगर हम अपने पास्ट और फ्यूचर को से हट के अपने मन को हम प्रेजेंट में रखना सीख जाए, अपने माइंड को प्रेजेंट में रखना सीख जाए, तो हम अपने स्ट्रेस को मैनेज कर सकते हैं। है कि नहीं? समझ में आ रहा है? यस, यू अंडरस्टैंड? लोग शायद उनको इंग्लिश में बेटर है, बट मैं हिंदी में ज्यादा कंफर्टेबल फील करता हूँ बोलना तो बाकी आप अपने कलीग से आप पूछ सकते हो, ठीक है? बाद में। समझ में आ रही है बात? तो मन को हम आज हम देखेंगे, एक छोटा सा प्रोसेस करेंगे, और हम देखेंगे कि हम मन को प्रेजेंट में लाते हैं तो क्या होता है, ठीक है? तो अच्छा, सबकी वीडियो क्या ऑन हो सकती है अभी? सब क्या ऑन कर सकते हैं अपना वीडियो 5 मिनट के लिए? ताकि मैं सबको देख सकूं। कैन एवरीवन स्विच ऑन योर वीडियो? कैन कम ऑन वीडियो मोड? इफ पॉसिबल प्लीज स्विच ऑन योर वीडियो सो आई कैन देख सकूं। देखो, क्योंकि मैं एक प्रोसेस कराने जा रहा हूं, तो मुझे सबका चेहरा नजर आना चाहिए। सर, वीडियो ऑप्शन मिलना ही लैपटॉप। हाँ, अगर आप के पास ऐसा लैपटॉप या मोबाइल नहीं है जिसमें वीडियो ऑन हो सकता है, तो ठीक है। लेकिन बाकी जितने भी लोग सुन रहे हैं मुझे, और वो वीडियो मोड में आ सकते हैं, तो हाँ जी। और लोग है क्या कोई? अच्छा, इस समय 73 है, 72 है, और अभी 4 वीडियो ऑन हुए हैं। चलो कोई नहीं, कोई हूँ नहीं। अभी डॉक्टर आनंद। हाँ जी, हाँ जी, हाँ, हाँ जी, हाँ जी, आप क्योंकि मैं एक बहुत छोटा सा प्रोसेस कराऊंगा, तो मैं चाहता हूँ कि मैं आपको देख सकूं, ताकि मुझे पता चले कि मैंने जो कराया आपने वो किया कि नहीं। मैंने कहा था ना, क्यों कुछ करेंगे और कुछ प्रैक्टिकल भी करेंगे, तो प्रैक्टिकल थोड़ा सा करते हैं और देखते हैं क्या होता है, ठीक है? चलिए, तो जितने लोग ऑन है, ठीक है,
फिर टाइम नहीं है ज्यादा, क्योंकि हमारे पास ऑलरेडी 10:35 हो चुका है। चलिए अभी क्या करना है, एक छोटा सा एक्सरसाइज करेंगे। इट्स अ प्ले, इट्स अ गेम एक्चुअली। तो आपको क्या करना है, मेरे साथ क्लैप करना है बस, और कुछ भी नहीं करना। तो चलिए सर, दोनों हाथ यहाँ ऐसे सीधा रख लो मेरे साथ, ठीक है। तो इस गेम में क्या करूंगा, मैं आपको आउट करूंगी और आपको क्या करना है, आउट नहीं होना है। है ना, आप मुझे फॉलो करेंगे। जैसे ही मेरा क्लैप होगा आपका भी उसी टाइम पे होना चाहिए, है ना। क्लियर है सबको, है ना। देयर इज ओनली वन, यू हैव टू फॉलो मी। चलिए स्टार्ट करें। यस, चलिए 1 2 3 स्टार्ट। मेरा काम है आपको आउट करना। कंटिन्यू करते रहे, खेलते रहे। कितने लोग आउट हुए? चलिए तो अभी देखिए। हाँ जी, कोई बोल रहा है कुछ? हाँ देखो, जिनको मैं देख पा रहा हूँ, है ना, अभी देखो आपके चेहरे पे एक एक कुछ फर्क आया, है ना, एक कुछ अलग, है ना, चेहरे पे कुछ आया। वो क्या था? वो था मुस्कान। आप सभी मुस्कुराने लगे। मुझे नहीं पता पहले मुस्कुरा रहे थे कि नहीं, लेकिन जैसे ही आप आउट हुए आपके चेहरे पे एक मुस्कान थी, है ना। ये मुस्कान क्यों थी, कहाँ से आई, क्या ताली बजाने से आई? नहीं, हमारा प्रेजेंट मोमेंट में आया, इसलिए हम मुस्कुरा रहे थे बस। क्या प्रेजेंट है ना, जब आप क्लैप कर रहे थे और जब कोई टेंशन था, किसी ने कुछ बुरा, किसी ने मुझे गाली दी, मुझे याद था क्या हुआ था, मेरे साथ क्या होने वाला है, फ्यूचर क्या होगा, कैसे होगा, क्या होगा, कुछ था मन में? नहीं था, है ना, एक्चुअली नहीं था। इसका मतलब स्ट्रेस को मैनेज करना आता है। सिंपल सा, हमें मन को प्रेजेंट में रखना है और हम ज्यादा खुश रह सकते हैं, प्रेजेंट में रह सकते हैं और बेटर परफॉर्मेंस दे सकते हैं, हमारी प्रोडक्टिविटी बढ़ सकती है। मैं एक बहुत छोटी स्टोरी सुनाता हूँ आपको, ठीक है। एक बार क्या हुआ, एक था, एक बोटमैन था, नाम वाला था, और एक प्रोफेसर साहब थे, है ना, हमारे जैसे, हम सबके जैसे। बहुत नॉलेजेबल और बहुत अच्छे, है ना। उन्होंने कहा, भाई नाव वाले, मुझे इस पार से उस पार जाना है, तो आप मुझे क्या ले चलोगे क्या? नाव वाले ने कहा, ठीक है आइए बैठिए साहब जी। फिर वो प्रोफेसर साहब बैठे नाव में, नाव आगे चली, ठीक है। अब थोड़ी दूर नाव आगे बढ़ती है तो प्रोफेसर साहब पूछते हैं नाव वाले से, तुम्हें इकोनॉमिक्स आती है क्या, पढ़ा है तो? नाव वाले ने कहा, नहीं मैंने नहीं पढ़ा कभी। तो प्रोफेसर साहब ने कहा, ओहो हो, अब आपकी तो 25% लाइफ खराब हो गई। तो उसने कहा, हाँ जी हो गई तो हो गई है। फिर नाव थोड़ी और आगे बढ़ती है, ठीक है। फिर जो प्रोफेसर साहब थे उन्होंने कहा, अच्छा आपको इंजीनियरिंग पढ़ा है क्या आपने कभी, है ना। तो उसने कहा, नहीं। कहते हो अब आपकी 50% लाइफ गई, खराब हो गई। उसने कहा, हाँ हो गई। फिर उसने कहा, भाई आपको मैथ्स आता है क्या, मैथ्स पढ़ा है, ये सब कैसे होता है, कैलकुलेशन क्या होता है? उसने कहा, नहीं जी नहीं आता, कुछ नहीं पता। वो आपकी, प्रोफेसर साहब ने कहा, आपकी 70% लाइफ आपकी नहीं अच्छी गई, आपको गई काम से।
नाव वाले ने कहा ठीक है भाई हो गया। फिर थोड़ी देर और नाव तब तक आगे बढ़ते बढ़ते अचानक बीच में आ गई, फिर नाव और उसमें अचानक छेद हो गया नाव में, उसे पानी भरने लगा। अब नाव वाले ने पूछा सर आपको क्या तैरना आता है? उसने कहा नहीं मुझे तो नहीं आता। अब वो नाव वाले ने कहा अब आपकी 100% लाइफ खराब हो ना। तो क्या मतलब है ना, मतलब ये है कि हमें देखो बचपन से लेके आज तक हर किसी ने क्या क्या सिखाया, अच्छे से पढ़ाई कैसे करनी है, आपको जॉब कैसे लेना है, आपको कैसे मतलब पैसे कमाने हैं, आगे बढ़ना है, ये सब कुछ सिखाया है सब कुछ। लेकिन हमें किसी ने ये नहीं सिखाया कि स्ट्रेस को तो मैनेज कैसे करें। अच्छा गुस्सा आए तो उसको कैसे करें, या ऐसा क्या कुछ करें ना, या गुस्सा आए तो 1 मिनट है ना। देखो हम सब ने इतना अपने अंदर इकट्ठा किया हुआ है गुस्सा, किसी भी के लिए इतने सालों का गुस्सा इवन इकट्ठा किया हुआ है, वो हमें स्ट्रेस ही तो दे रहा है ना। 10 साल पहले 20 साल पहले सच में किसी ने कुछ बोला है किया है, वो आज तक माइंड को भर के रखा हुआ है। इसका मतलब क्या नहीं किसी ने सिखाया कि कैसे स्ट्रेस को रिलीज करें, कैसे कैसे जीवन को एक प्रॉपर वे में हम जिए, ये सच में किसी ने नहीं सिखाया। इसको बोलते हैं हार्ट, हमने बहुत सारा पढ़ा हुआ है, हजारों किताबें याद है, क्या किस पेज में क्या लिखा सब कुछ पता है आता है। लेकिन ये हार्ड स्किल है, लेकिन सॉफ्ट स्किल क्या है, टीम टीम वर्क में काम करना, खुश रहना है ना, सबसे खुश होके मिलना, मुस्कुराते रहना, सबको अपना समझना, ये हमारी सॉफ्ट स्किल है। और आज आप देखो आप सब तो ऐसे स्टूडेंट्स को पढ़ाते हैं या रूबरू होते हैं जिनको कैंपस इंटरव्यू में उनको सिलेक्शन के लिए आप उनको रेडी करते हैं, इंटरव्यू के लिए तैयार करते हैं, तो आपको शायद ज्यादा बेटर वे में पता है कि जो कंपनीज हैं मल्टीनेशनल कंपनीज हैं वो हार्ड स्किल से ज्यादा वो सॉफ्ट स्किल जिन बच्चों का बेटर है उनको वो सेलेक्ट करते हैं। मुझे ये बात NIT के एक प्रोफेसर ने बताई है ना, कि बच्चों को जो कंपनीज आती हैं उनके सिलेक्शन के लिए वो बच्चों की सॉफ्ट स्किल को देखते हैं कि वो कैसा है, उसका नेचर कैसा है, उसका बॉडी लैंग्वेज कैसा है, उसका कॉन्फिडेंस लेवल कैसा है, उसके चेहरे पे क्या मुस्कान है, क्या ये सारा कुछ चेक करते हैं। मुझे लगा अरे वाह ये तो बहुत अच्छी बात है, हम तो हमारा भी है। तो बेसिकली स्ट्रेस मैनेजमेंट क्या है, सॉफ्ट स्किल डेवलपमेंट ये भी कह सकते हैं। अपने सॉफ्ट स्किल पे थोड़ा सा काम करें तो हम अपने स्किल को तो अब करें कैसे, ये तो मैंने कहा ना, ये तो हमने सी समझ लिया जान लिया, लेकिन प्रैक्टिकल वे में भी हम थोड़ा सा अभी करेंगे। हम आज थोड़ा देर एक छोटा सा मेडिटेशन करेंगे। तो बेसिकली क्या है मेडिटेशन, मेडिटेशन इज नॉट कॉन्सेंट्रेशन एक्चुअली। जब हम करते हैं तो हम मेडिटेट कर रहे हैं, नहीं है कॉन्सेंट्रेशन इज द रिजल्ट ऑफ मेडिटेशन। किसी एक जगह पे फोकस करना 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 ऐसा नहीं, मन को खुला छोड़ देना वो मेडिटेशन वो। तो ध्यान करने करने से क्या फायदा है, एक तो हमारा स्ट्रेस रिलीज होता है, सबसे बड़ा बेनिफिट तो ये है हमारा मन प्रेजेंट में आता है, हमारे शरीर पे जो स्ट्रेस के कारण प्रॉब्लम इकट्ठी हो रही है उनसे भी हमें छुटकारा मिलता है ना। अभी जो मेडिकल साइंस कहता है करीब 65 ऐसी या उससे भी ज्यादा ऐसी मेजर प्रॉब्लम्स हैं, बीमारियां हैं जो
मन से पैदा होती है, मन के तनाव से पैदा होती है, जिनको साइकोसोमेटिक डिजीजेस होते हैं। है ना, जैसे डायबिटीज है ना, हमारा हाइपरटेंशन है, बीपीटी प्रॉब्लम है, हार्ट प्रॉब्लम है, डाइजेस्टिव सिस्टम में प्रॉब्लम हो रही है ना, इस तरह की बहुत सारी दिक्कतें हैं जो केवल स्ट्रेस के कारण हो रहा है। तो मेडिटेशन से क्या फायदा है, हम अपने स्ट्रेस को एक बड़े ही इजी वे में हम डेली रिलीज कर सकते हैं। करेंगे कैसे, अभी मैं एक छोटा सा मेडिटेशन आप कराऊंगा, सब तैयार है करने को? यस, बाकी बता सकते हैं मुझे दिख नहीं रहा लेकिन मैंने समझ लिया आपने हाथ उठाया होगा ठीक है, चलिए। तो मतलब मैं क्या करूंगा, मैं अभी एक गाइडेड मेडिटेशन आपको कराऊंगा। तो गाइडेड मेडिटेशन मतलब क्या, मैं इंस्ट्रक्शंस दूंगा। जैसे मैंने आपको बोला कि एप्पल के बारे में सोचिए, तो आपको विदाउट एफर्ट ऐसे सोचना, बहुत ज्यादा एप्पल के बारे में नहीं सोचना। अच्छा एप्पल मतलब, अच्छा रेड है, ग्रीन है, येलो है, ऐसा नहीं सोचना, विजुअलाइजेशन नहीं करना, विजुअलाइज नहीं करना है, बस आपको जस्ट एक बार सोच लेना है और आगे बढ़ जाना है, बस ऐसे करना है ठीक है। बहुत ज्यादा है उसमें इंटेंशनली उसको ऐसे सोचते हुए नहीं बैठना है ठीक है, गाइडेड मेडिटेशन। तो मैं कुछ कुछ इंस्ट्रक्शंस दूंगा, आप उसको थोड़ा सा फॉलो करेंगे ठीक है। तो हम करेंगे थोड़ा सा 8-10 मिनट ऐसे देखेंगे करके, फिर देखेंगे कि सच में जो हमने अभी इतनी थ्योरीज पे डिस्कशन किया, तो प्रैक्टिकल जब कर रहे हैं तो सच में क्या है, क्या दोनों एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करते हैं क्या, सच में क्या फायदा होता है क्या, आप खुद ये रियलाइज करें। है ना, हो सकता है आप में से बहुत से लोग बिलीव करते भी हो, जानते भी हो, लेकिन अभी हम एक छोटी सी प्रैक्टिस करेंगे। और मुझे तो ये बहुत अच्छा लग रहा है कि जो हमारा इंजीनियरिंग, मैकेनिकल इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट है, उसने अभी फैकल्टी डेवलपमेंट प्रोग्राम में सेकेंड डे ही आपको स्ट्रेस मैनेजमेंट और मेडिटेशन पे एक लेक्चर किया, ताकि आगे आपका जो आने वाले सेशंस हैं, आपके लेक्चर अटेंड करने हैं, तो आप और कंफर्टेबल हो के और फ्री हो के और हैप्पीली आप कर सको, खुश हो के आप कर सको, है ना। आप 6 दिनों 7 दिनों का जो वर्कशॉप है, इसके इस तरह का मेडिटेशन का सेशन रखा है, बहुत ही अच्छा, बहुत अच्छी। जी यस ओके, तो चलिए अभी क्या करते हैं, थोड़ा सा हम हैंडशेक करते हैं, बहुत है ना, बहुत देर से बैठे हुए हैं ना, शायद सुन सुन के पक भी रहे हाथों को थोड़ा झाड़ लेते हैं। चलिए करिए करिए, सभी लोग जिनका वीडियो ऑन है जिनका ऑफ है सभी लोग कर ले, हाथों को ऊपर ले जाए, थोड़ा बॉडी को लूज करते हैं ना, कंधे को ऊपर नीचे कर ले, है ना, थोड़ा इसको बोलते हैं सूक्ष्म योगा, है ना, सूक्ष्म। और पता है अगर आप डेली, आप देखिए हम सब टीचिंग जॉब में है ना, तो दिन भर हम अपने स्टूडेंट्स को हमें पढ़ाना काम है, बैठना काम है, तो बैठे बैठे भी हमारे शरीर में कुछ कुछ प्रॉब्लम होने लगती है। तो हम 5-7 मिनट अगर हम कुछ ऐसे सूक्ष्म योगा कर लेना, तो हम अपने स्ट्रेस को भी रिलीज कर सकते हैं अभी। और जो मैं मेडिटेशन करा रहा हूँ वो आप डेली रूटीन में शामिल भी कर सकते हैं, है ना। तो चलिए थोड़ा सा अपने सिर को मसाज करें, चलिए हल्के से, अपने बाल बिखर रहे हैं कोई बात नहीं, अपने सिर को हल्का सा मसाज कर लीजिए, अपने कान को खींचिए पता है क्या, कान खींचने से क्या फायदा है, हमारा सारा जो ब्रेन से हमारे जो वेन्स हैं, जो मेन पॉइंट्स हैं, जो पूरे बॉडी को नीचे की ओर जाता है, वो कानों से होके गुजरता है। इसीलिए स्कूल में पहले देखो मास्टर जी लोग बच्चे के कान खींचते थे, कान खींचने से अलर्ट हो जाता है माइंड, अवेयरनेस बढ़ जाती है, अलर्टनेस बढ़ जाती है, ये फायदा है, मेडिकल साइंस कहता है। आईब्रोज को ऐसे करें, दो उंगलियों के बीच में आईब्रोज को ऐसे ले जाए,
अपने गालों को मसाज करें क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज, अपने खोलना है और बंद करना है, आंखों को ऐसे बड़ा करिए और बंद करिए, फ्रीज योर आईज एंड ओपन योर आईज फुली, लेफ्ट राइट देखें, आई आई वॉल्व हमारी लेफ्ट राइट ऐसे करें, अप डाउन अप डाउन, आई वॉल्व को रोटेट कर रहे हैं क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज, प्लीज कर रही है ना, बहुत स्मूथली रोटेट हो जा रही है, स्ट्रेस कम है, ऐसे भी चेक कर सकते हैं, सीक्रेट है। और आपका आईज सर्कुलर रोटेट जब करते हैं और वहां पे दिक्कत होती है थोड़ा सा, है ना, प्रॉब्लम हो रही है, एकदम प्रॉपर वे में गोल गोल ऐसे नहीं घूम रहा, सर्कुलर नहीं हो रहा है स्मूथली, इसका मतलब स्ट्रेस है ना, स्ट्रेस ज्यादा है, कम और ज्यादा, ऐसे ये चेक भी कर सकते हैं। चलिए ठीक है, चलिए अभी हम क्या करते हैं, स्पाइन इरेक्ट और सिट कंफर्टेबली एंड इजी, आराम से बैठ जाते हैं और आंखें बंद कर लें। अब आंखें तभी खुलेंगी जब मैं बोलूंगा, थोड़ी देर के लिए, बस थोड़ी देर आंखें बंद रखें और मैं कुछ इंस्ट्रक्शन दूंगा, उसको आप बस आराम से सुनते जाएंगे और ध्यान जहां ले जाए वैसे ले जाए। Take a deep breath in. Slowly breathe out. Take another deep breath. Breathe out. Listen all the आवाजें चारों तरफ से आ रही हैं, इसको ध्यान से सुन, ठीक है, ऑल द नॉइसेस, फैन की आवाज, साउंड ऑफ व्हीकल, किसी के भागने की आवाज, एक्सेप्ट ऑल द नॉइस, नो स्टैंडिंग साउंड, ऑल द साउंड्स, गहरी सांस लें, टेक अ डीप ब्रेथ इन, ब्रीद आउट, अनदर ब्रीद ब्रेथ इन एंड स्लोली ब्रीद आउट, इनकमिंग ब्रेथ एनर्जाइजेस द बॉडी एंड आउटगोइंग ब्रेथ रिलैक्सेस द बॉडी। अंदर आके और बाहर जाती हुई सांस हमें विश्राम दे, डीप ब्रेथ इन स्लोली ब्रीथ आउट, टेक अनदर डीप ब्रेथ इन एंड ब्रीथ आउट,
बिकम अवेयर ऑफ योर बॉडी, अपने शरीर के प्रति सजग हो जाओ, बिकम अवेयर ऑफ योर राइट टूल्स, ankles, right knee, right thigh, right hip, and the whole right leg. Take a deep breath in. Another deep breath in. Breathe out. Become aware of your left toes. Left ankle. Left knee, left thigh, left hip, and the whole left leg. Pura baya. Take a deep breath in. Take another deep breath in and breathe out. Genitals. Abdomen, stomach, chest, take a deep breath in and breathe out. Another deep breath in. Breathe out. Right shoulder. Right arm. Left shoulder, left arm, neck, face, top of the head. And the mother of your whole body, fully shedding the whole this body is a very beautiful gift by nature. Respect your body, really dear.
deep breath in and breathe out. Take a deep breath. Become aware of your thoughts, positive thoughts or negative thoughts. Accept all the thoughts and feel one with your thoughts. जो भी विचार आ रहे हैं अल रुके नहीं. Do not resist any thought. Take a deep breath in and breathe out. Take another deep breath in and slowly breathe out. Become aware of your emotions. अपनी भावनाओं के प्रति सजग. प्रेजेंट और अनप्रेजेंट, वेलकम और इमोशंस. डू नॉट रेजिस्ट एनी इमोशन. And feel one with your emotion. अपनी भावना के साथ एक रूप महसूस कर. Take a deep breath in and slowly breathe out. Take another deep breath in and breathe out. You are the peace, you are the love, you are the joy. आप ही प्रेम है, आप ही आनंद है और आप ही शांति है. Take a deep breath in. Take another deep breath in. फिर से अपनी
भावनाओं के प्रति सजग हो सके। अपने विचारों के प्रति सजग हो जाए, become aware of your body, अपने शरीर के प्रति सजग। Become aware of your surroundings. And become aware of your breath. Please also keep practicing. लंबी गहरी सांस शांति whenever you feel complete, slowly and naturally, you may open your eyes. मुस्कुराते हुए अपने आप के अभी मन कैसा है? अच्छा लगा? कितने लोगों को अच्छा लगा? हाउ मेनी ऑफ यू are feeling good and nice? Yes? Yes. बहुत सुंदर। देखो ये कैसा बढ़िया है ना, शांत है अभी, ऐसे रिलैक्स है चेहरा। और अब देखो, अभी आप जब देख रहे हो अवेयरनेस, आप सुन रहे हो अवेयरनेस ज्यादा है, ये रिजल्ट है। जब हम मेडिटेशन करते हैं, मेडिटेशन के बाद हमारा कॉन्सेंट्रेशन, हमारा अवेयरनेस लेवल ऑटोमेटिकली वो बढ़ जाता है। तो अभी कितने लोगों ने पहली बार आज मेडिटेशन किया, तो बता सकते हैं, लिख के बता सकते हैं। अच्छा, अभी पता है आपने टोटल करीब मेरे ख्याल से 15 मिनट से ज्यादा आपकी आंखें बंद थी लगभग, है ना, 15 मिनट 15 16 मिनट। ऐसा कितने लोगों को लगा कि बस 2 4 5 मिनट हुआ होगा बस ऐसे?
तो इसको हम अपने डेली रूटीन में शामिल कर सकते हैं। हम थोड़ी देर 5-7 मिनट कुछ तो इसका प्रैक्टिस करना चाहिए, और फिर आप खुद आप देखोगे कि अंदर से एक पॉजिटिविटी है, स्ट्रेस नहीं है, आप ज्यादा फ्री हैं, खुश हैं, ज्यादा चेहरे पे एक बड़ी मुस्कान है। क्योंकि हम जिस तरह के आजकल के सिचुएशन में रह रहे हैं, वो कितना स्ट्रेस है हर जगह, है ना। आप घर में देख लो, आप बाहर जाओ, वर्किंग प्लेस में आपका कलीग्स के साथ, आपका फ्रेंड सर्कल के साथ, रिलेशनशिप में रिलेटिव्स के साथ, हर जगह लोग हैं जो स्ट्रेस देने के लिए बैठे हुए हैं, है ना। ऐसे में हम क्या कर सकते हैं? ऐसे में बुद्धिमानी यही है कि हम अपने स्ट्रेस को डेली रिलीज करने की प्रैक्टिस सीख जाए। अच्छा, मैं ट्रेनिंग ऑर्गेनाइजेशन से जुड़ा हूँ, तो इसमें एक बहुत सुंदर एक प्रोसेस भी सिखाते हैं। कभी आप वो करना, आज तो पॉसिबल नहीं था क्योंकि हमारे पास बहुत टाइम है। एक सुदर्शन क्रिया सिखाते हैं जो मन को प्रेजेंट में रखता है और बहुत एक्टिविटी बढ़ा देता है, हमें बहुत पॉजिटिव। आप गूगल पे देख सकते हो, बहुत सारे रिसर्च पेपर, बहुत सारे की है, अरे बॉडी पे ही पड़ता है पॉजिटिव इफेक्ट है। तो कभी आप करना, आज तो वो पॉसिबल नहीं था, एक तो प्रॉपर वे पे प्रॉपर उस तक हम जाते हैं। आज इस ऐसे शॉर्ट टाइम में हम वो आपको प्रैक्टिस नहीं करा सकते, लेकिन आप करना इन फ्यूचर्स। दो राइट लेफ्ट का क्या है? लेफ्ट ब्रेन का काम लॉजिकल कैलकुलेशन, लॉजिक माइंड। जब मैथ्स करते हैं, जब साइंस पढ़े हैं, जब इंजीनियरिंग पढ़ते हैं, है ना, डाटा कलेक्ट करते हैं, है ना, ये हमारा लेफ्ट ब्रेन करता है। इसी तरह एक राइट ब्रेन है, उसका काम क्या है? वो बहुत इमोशनल है, उसको म्यूजिक पसंद है, उसको फाइन आर्ट्स पसंद है, उसको पेंटिंग पसंद है ना, कलर्स पसंद है उनको, उसको बच्चों को हंसना मुस्कुराना लिखना वो पसंद है। राइट ब्रेन का काम भी होता है। एक जो कंप्लीट पर्सनालिटी है, एक अच्छी पर्सनालिटी है, एक स्ट्रेस फ्री पर्सनालिटी है, उसका लेफ्ट और राइट दोनों ब्रेन पूरा 50-50 काम कर रहा है ना। जनरली क्या होता है, किसी का लेफ्ट किसी का राइट बहुत एक्टिव होता है। जैसे मैं फाइन आर्ट्स डिपार्टमेंट में हूँ, है ना, फाइन आर्ट्स म्यूजिक और इस तरह के लोगों का राइट ब्रेन बहुत एक्टिव होता है ना, क्रिएटिविटी का है वो, म्यूजिक फाइन आर्ट्स के लिए है। और जो साइंस बैकग्राउंड के हैं उनका लेफ्ट बहुत एक्टिव होता है। लेकिन अगर हम मेडिटेशन करते हैं तो हमारा लेफ्ट ब्रेन और राइट ब्रेन वो सिंक्रोनाइज होता है और स्ट्रेस को रिलीज करता है, ये फायदा है। तो एक अच्छी पर्सनालिटी, एक सही डिसीजन लेने की कैपेबिलिटी, एबिलिटी वो इंक्रीज प्रॉपर काम कर, है ना। देखो, बहुत बार बहुत इमोशनल होकर डिसीजन लेते हैं, वो भी नुकसानदेह। बहुत बार बहुत लॉजिकल जब हम हो जाते हैं, वो भी ठीक नहीं है, है ना। तो महर्षि पतंजलि सुंदर एक लाइन, पूरी तरह क्वेश्चन हो गया आप देखने की कोशिश करूंगा। महर्षि पतंजलि ने खुश रहने के एक बहुत सुंदर एक सूत्र दिया, एक फॉर्मूला दिया सिचुएशंस के लिए बात कर रहा हूँ ना। सिचुएशन है और व्यक्तियों की, उनको कैसे हैंडल करना है, ये पतंजलि के सूत्र में बहुत सुंदर बताया। आप पढ़ना है ना, उन्होंने चार चीजें बताई है ना। पहला क्या है? मैत्री, दूसरा करुणा, मुदिता और उपेक्षा। मैत्री मतलब फ्रेंडलीनेस, ठीक है, करुणा मतलब कंपैशन, और मुदिता मतलब हैप्पीनेस, खुश रहना है ना, उपेक्षा मतलब
इग्नोर करना, इग्नोरेंस। अब हम किसी सिचुएशन को या किसी इंसान को कैसे हैंडल करें, है ना, कैसे हैंडल करना है, इन चार चीजों पे, है ना। आप ध्यान से सुनना, आप नोट भी कर सकते हो आपको ये काम आएगा जब डीलिंग करते हैं, पब्लिक डीलिंग, है ना, लोगों से जब हम मिलते हैं, बात करते हैं, तो हमें कैसे उनके साथ पेश आना है, ये बड़ा सुंदर है। मैत्री करना है जो हमसे ऊपर के लोग, उनके साथ मैत्री भाव होना चाहिए, है ना। ऊपर के लोग कैसे, जो हमसे नॉलेज में अच्छे हैं, हमसे जो सोसाइटी में अच्छे हैं, बेटर पोजीशन में है, सोशल स्टेटस उनका बेटर है, ऐसे लोगों से मित्रता होना चाहिए, फ्रेंडलीनेस का फीलिंग रखना चाहिए। मित्रता होना हो, फीलिंग अंदर क्या होना चाहिए, भाव, इमोशन, फ्रेंडली, ठीक है, क्यों होना चाहिए मैं अभी बताऊं। फिर करुणा, कंपैशन, कंपैशन कैसे होना चाहिए, किन लोगों के साथ होना चाहिए, हमसे जो नीचे वाले हैं, हो सकता है हमसे कोई पैसे के मामले में नीचा हो, उसका सोशल स्टेटस नीचा हो, है ना, वो हमसे नीचे के लेवल मान लेते हैं उनको, सो कॉल्ड, है ना, कि हमसे, हमें लगता है कि ये मेरे से नीचा है, उनके साथ हमेशा करुणा होना चाहिए, कंपैशन रखना चाहिए। क्यों, अगर, है ना, अगर आप जो दुखी लोग हैं, है ना, या समाज में जो उपेक्षित है, अंडर प्रिविलेज लोग हैं, उनके साथ आप मैत्री भाव रखोगे तो आप दुखी हो जाओगे। पतंजलि महर्षि ये कहते हैं, आप खुद दुखी हो जाओगे, आपको स्ट्रेस होगा, और अपने से, इसलिए मैत्री भाव कैसे है, अपने से ऊपर के लोगों से मैत्री भाव होना चाहिए और अपने नीचे से करुणा भाव होना चाहिए, है ना। नीचे के लोगों के साथ कंपैशन रखने से हमें, हमें बेटर फील होता है, है ना, हम नहीं तो हमें फिर हम उनके दुख में दुखी हो जाएंगे अगर हम उनसे मैत्री भाव रखेंगे तो, है ना। इसलिए फिर तीसरा, मुदिता और उपेक्षा, जो अच्छा काम करते हैं समाज में उनको देख के खुश होना चाहिए, है ना। समाज में देखो बहुत सारे ऐसे लोग हैं सोसाइटी में जो बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं, हेल्प करते हैं दूसरों का, मदद कर रहे हैं, हमारे आसपास लोग हैं, हमारे कलीग्स में, हमारे सोसाइटी में है जो बड़ा अच्छा काम करते हैं, उनका बिहेवियर अच्छा है, तो ऐसे लोगों के साथ, ऐसे लोगों को देख के खुश होना चाहिए, ठीक है। और जो बुरा करते हैं समाज में, जो दूसरों के लिए नुकसान करते हैं, प्रॉब्लम कर रहे हैं, टेररिस्ट है, कुछ गंदा काम कर रहे हैं समाज में, दुख पहुंचा रहे हैं, वायलेंस क्रिएट करते हैं, उनके साथ उपेक्षा का भाव रखना चाहिए। अब ऐसा क्यों, अगर जो बुरा काम कर रहे हैं उनके साथ, उनको देख के आप खुश हो गए तो आप भी बुरा करने में शामिल हो गए, है ना। जो अच्छा काम कर रहे हैं उनको आप उपेक्षित करोगे, इग्नोर करोगे, तो आप भी अच्छा काम नहीं कर सकते, महर्षि पतंजलि ये कहते हैं। सुंदर है, है ना। पब्लिक को डील करने के लिए, सिचुएशन को डील करने के लिए, लोगों को डील करने के लिए चार तरह के लोग ही हैं पूरी दुनिया में, है ना, है ना। तो मैत्री इसके साथ, जो अच्छा हमसे ऊपर है उनसे मित्रता का काम बन रहा है, हमसे नीचे है उनके साथ कंपैशन, कंपैशन होगा तो हम उनके लिए हेल्प करेंगे, ठीक है। जो अच्छा काम करते हैं उनको देख के खुश होना चाहिए, जो बुरा काम करते हैं उनको देख के हमें उपेक्षा का रखना चाहिए, उनके साथ शामिल नहीं होना चाहिए, कि बुरे काम में हम नहीं शामिल हो जाए, ये मत होता, ठीक है। तो इस बात करके मैं अपनी बात, अपना पूरा जो भाषा एक्सपीरियंस है, मैं यहाँ पे क्लोज करता हूँ। अभी 10 मिनट है हमारे पास, 10 प्रश्न है इस टॉपिक से, सकते हैं या अन्य आप। हाँ जी,
Is there any धन्यवाद सर query, आपने any सवाल के question? आंसर If you want to ask any question, you can write any chat box or you can ask me. dear all Sir, sir. session is open for queries. If there is any query, you please ask. नमस्कार सर. सर मेरी आवाज आपको आ रही है? सर मेरी आवाज आ रही है हाँ आपको? जी, हाँ जी. सर मैं एक क्वेश्चन पूछना चाहती हूँ. जैसे जब आप लोग सिखाते हैं या किसी के साथ में करो तब तो मैं, सर जब हाँ कोई सिखाता है मेडिटेशन तब तो समझ आ जाता है, पर इसकी कंटिन्यूटी नहीं हो पाती है. हाँ जी, हाँ जी. तो देखिए, हमें ब्रश करना नहीं आता था बचपन, खाने का मन नहीं करता था, तो मम्मी हमारी बीमार थी, इसी तरह हमारी लगा थी ना कि डेली आपको ब्रश करना है, बात करना है, खाना है, कर आज की डेट में देखो, अगर आप ब्रश नहीं करो या आप नहीं, तो कैसा लगता है ना, जैसे ऐसे ही शुरू में ये होता है ना कि मेडिटेशन में बैठने में दिक्कत होती है या ज्यादा आते हैं, रेस्टलेस फील होता है, तो वो होना भी अच्छी बात है. वो रिलीज होते हैं इसलिए रेस्टलेस फील होता है या मन नहीं करता है. लेकिन आप पूरे टाइम से शुरू करो, आवाज आ गई मेरी? सर आपकी आवाज नहीं आई, बीच में कट गई. हाँ हाँ, उसमें कट गई थी. यस सर. तो एक आदत हैबिट अपनी डेवलपिंग हो, उसके लिए थोड़ा 5-7-10 मिनट ऐसे बढ़ाते, 20 मिनट हम जाएंगे और डेली अगर उसको सच में होता है फायदा, बहुत ज्यादा फायदा, मेरा ऐसा मानना है. ठीक है, तो आप डेली करिए, है ना. और जी सर, जी सर. शुरू में तो एक गाइड चाहिए होता है, है ना. आजकल तो बहुत सारे सेविंग फैमिली में हम लोग क्या करते हैं, बहुत सारे मेडिटेशन है, तो वो यू को मिल जाएगा, तो आप उसको प्ले करिए 5-7 मिनट, भी टाइम ड्यूरेशन का होता है, उसके साथ बैठ के वो आदत हो जाती है, वो कंटिन्यू होने लगता है, हो जाएगा. हो जी जाएगा. सर. हाँ जी. थैंक यू सर. और कोई क्वेश्चन? तो सब खुश? डियर ऑल, देयर इज एनी मोर क्वेरीज प्लीज. सब मस्त है, खुश है, बढ़िया है. देखो तो जिंदगी ना, अंत में मैं एक बात कहूंगा, बहुत जिंदगी है, बहुत छोटी सी सच में. भी देखो कोविड का ये जो पीरियड चल रहा है, जितने कोविड से नहीं मरे उससे ज्यादा लोग, ऐसा टीवी में देखा था, किसी न्यूज में ऐसा कुछ आ रहा था थोड़े दिन पहले, 8 लाख से ज्यादा लोगों ने सुसाइड किया है दुनिया में करीब 10-12 महीने साल में, इतने लोगों ने. अब आप इतना स्ट्रेस में है ना, कि इतना स्ट्रेस है कि वो लाइफ की इम्पोर्टेंस खत्म हो जाती है. सच में बहुत छोटी सी है लेकिन बहुत सुंदर है, बहुत प्यारी है. हम मस्त होके, खुश होके, मुस्कुराते हुए जिंदगी जाना, तो सच में जिंदगी, लाइफ इज कैन फील सेलिब्रेशन. नहीं, जीवन दुख है, जीवन दुख है, और दुख है, जीने आना चाहिए, है ना. और ये सारे जैसे अभी मेडिटेशन किया या एक सुदर्शन क्रिया के बारे में जैसे मैंने बात की, तो आप वो सीखते हो, करते हो, तो आपको पता है कि सच में लाइफ का पर्पस, लाइफ को हैंडल करना है कैसे, अपनी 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 थिंकिंग पॉजिटिव करके रखना है ना. और कोई क्वेश्चन? 5 मिनट और है. सर
तो फिर तो स्पेशली जो ऑर्गेनाइजर्स हैं जी, प्रवीण पांडे जी और उनकी पूरी टीम, पूरा डिपार्टमेंट, पूरी यूनिवर्सिटी, उनको मैं थैंक्स बोलना चाहूँगा कि आपने मुझे एक अपॉर्चुनिटी दी अपनी बात शेयर करने के लिए। और मुझे बहुत अच्छा लगा आप सबके साथ मुझे थोड़ी देर टाइम बिताने का मौका। फिर कभी तो सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू। सर, आई एम वेरी ग्रेटफुल टू द आर्ट ऑफ लिविंग एंड स्पेशली डॉक्टर राम जयसवाल सर. सर, यू रियली रियली यू मेक अस अवेयर अबाउट द वेरियस प्रोसेसेस ऑफ रिलीविंग द स्ट्रेस एंड रिलैक्सिंग ऑफ माइंड, हाउ टू माइंड एंड व्हाट एंड हाउ स्ट्रेस कम्स टू अवर माइंड. यू एक्सप्लेन इज इन अ वेरी एलिबरेटिव वे अबाउट व्हाट इज ईगो. What is ego actually in our mind? What is ego we are having with us? Everyone is having ego, and what are the types of egos we are having, and how it can be handled? Also, you have also explained how it can be handled. So I'm really really very thankful to you, and express my sincere thanks on behalf of Gurukul Kangri Vishwavidyalaya and ACT also, that is they provided us this platform so that I can or we can interact with you. And the participants from all over the India get connected with you and feel obliged by having your lecture on this stress management and meditation. So I am very thankful to you, sir, and thank you very much for the session. Hope so that in the near future, if this lockdown and the system will go smooth, then we'll try to meet you face to face in our campus, and we'll try to invite you for any such session physically.